ये लड़का मछली के खल से ऐसा कुछ बनाने वाले हैं जो आप लोग देखकर चौंक जाओगे। सबसे पहले ये लड़का मछली का खाल निकाले करे अच्छे से सफाई करने लगता है। फिर इसे खाल को सोखने के लिए रखे देता है धूप में। फिर कुछ देर बाद धूप से निकाल कर उसे पर चीनी मिट्टी रखने लगता है। उसके बाद के बोरी में फ्लूट करने लगता है। फिर उसके बाद उसको मर मर के कचूमर बनाने लगता है। फिर उसे खाल को अच्छे से सफाई करने लगता है। फिर वो मछली का खाल का डिजाइन काटने लगता है। वो लड़का पूरा दिन वही में लगा रहता है। अब कुछ घंटे के बाद बने के रेडी रहता है। उसे देखने से पहले वीडियो लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करें देना। फिर वो एक खूबसूरत सा बने जाता है।